So beautiful. So elegant, just looking like a wow. ईश्वर की तरफ से चॉकलेट भी हैं? तो आज मेरी बर्थडे, मैंने अभी बस व्लॉग शुरू किया, 5:30 हो गए और गेस्ट आ चुके हैं, वो भी आए हैं तो मैंने व्लॉग शुरू किया। अभी देखो आ गए हैं कुछ मेहमान। थैंक यू। हाय, वालेकुम सलाम। क्या हाल? इंग्लिश भी करना चाहिए। थैंक यू थैंक यू। किसने दिया ये? मैंने दिया है। थैंक यू सारा। 12 o'clock midnight. बोलो बोलो, ये किसका है? पता नहीं। ये बताते, ये किसका है? ये प्रियदर्शनी से का प्रियदर्शनी से का? नहीं प्रियदर्शनी से का मुझे पता है, वो जीन वाले में। तो ये किसका है? ये किसका है? ये घर में से किसी का है? ये ना असल में नहीं, ये किसका है? ये जो बन का शॉप था ना, उसी से निकला था। ये हाला का गिफ्ट है जो हमने हाला को देना है। ये भी उठाया, ये भी उठाया। ये भी वही है। नहीं, ये तो वो मैंने पैक किया। ये दो नहीं जैकेट थी। 3 गिफ्ट मैंने पैक किया। चलो वीडियो में तो आ गया ना। चलो बस बात वीडियो में ये पता चल गया हाला के। काट दे यार। चलो ये किसका है? पता नहीं। ये लेना था किसी ज्यादा लगा। परफ्यूम। शी का शी सेकंड गिफ्ट ये भी घर से है ना? ऐसे नहीं, मैंने बहुत टाइम लगाया। अब मैंने बहुत टाइम लगाया यहाँ डिब्बे का, आपको बहुत अच्छा खोला पड़ेगा। ऊपर से फाड़ी नहीं खोलने पे है। ये कार्टून चीज ये परफ्यूम है। इतना का खोलनी है। नहीं खुला कल का था। अभी मेरी भी अभी ये है परफ्यूम है। ये दम हमने कहा ये शी मिल गया, मेरी शी वाला ना शी दे बाद निकलिया ही दे बाद दम गुड। प्लीज गाने तो क्यों क्यों दम तो बोला ऐसे प्लीज बता तो। मोय मोय हो रही हुई जा रहा है। मोय मोय इसमें साइकिल है खिलाती सारा सीजर लेके आओ। जा सीजर लिया अपने दिमाग में सोचा किया गुड गुड था। वाओ, So beautiful. so elegant, just looking like a wow. Just thank you please जो यहाँ पे भी नहीं है। इतना खुशी हो रही हो। चलो थैंक यू प्रवीण जी। वाओ टाई भी है। आगे से ये ये पैसे दिया ना अरे ये नहीं की ठीक है। उसने पैसे दी थी, वो छोड़ दी। लेकिन चीज़ पड़ना बेटे का दैट्स इट ओनली। नहीं मेरा बैग ये किसने निकाला? वाओ, So beautiful. So elegant, just looking like a wow. just looking like a wow. Thank you लिया। Blue color wow. पिज़्ज़े वाला क्या खोला? ये है पिज़्ज़े का। Blue color wow. लेवल दोनों ब्लू। एक शॉर्ट एक लॉन्ग। परफ्यूम हो गया। हाँ ये बड़ी सब अभी हम तो कुछ स्मोकिंग थी नहीं। क्यों तो हो गया? तब जल्दी करते। मोय मोय ये क्या है? नाइस फ्रेग्रेंस। थैंक यू अलिया। खाती हो तुम दलिया? बाबा अपने बाद मुझे भी पकड़ा देना इसके बाद। थैंक यू अलिया। और इस रंग है मेरे पास। पिंक वापस कर दो। आप ही दिखाएं। मामा को दिखाओ के सब कुछ डालो। मुझे पता है तुम लोगों ने देख लिया। इसकी मेरा बता दे करो। यही बोल रही। ये किसका है? ये मम्मा का। पता था तो पैकिंग किया था। सारे गिफ्ट पता थे। क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन। बट ये क्वेश्चन हर्ट मी। इसका क्या हालात हो कि मैंने इधर पैर ले गई तुम्हारे साथ। अब इसको खोलने तो
दिखाती है वो झूल गया हुआ था। ये क्या इससे मुझे नहीं पता ये बता मिठाई का डब्बा लग रहा है मिठाई लग रही है ना वो 12 अवेलेबल ये जिसमें वो यार हॉट पॉट है ये हॉट की तरह से ठीक है अभी टोपी है टोपी मोय अरे मेरे डोले हुआ नहीं इसका मतलब मेरे डोले हुआ हॉट ड्रिंक्स मोए में बड़े हुए इसे बोलने में लगी हुई है अभी बोलने में लगी है ये क्या बचने का बड़ा नहीं ना जानू ये ना आपको तड़का बोलने तुम भी खाती हो ये क्या है? ये पैक ही नहीं था हो रहा पूरी पैकिंग सीरीज पे लगी थी वो भी काम कर रही थी हॉट पॉट वाला लिखता है वाओ ऊपर से वो किधर वो काट दिया था वाह ठीक ही है वो मोए अलीशा मोए मामा बोले क्या थे मोए इसमें नान रख देना गरम हमारे क्या है नहीं नान भी ला सकते सही बात है कितने जाना है सफर ते यार सैंडविच वगैरह रख मैंने भी बोला नहीं बहुत नान ज्यादा चॉकलेट वगैरह बिस्किट नहीं रबे सब कुछ कागज में चॉकलेट छुपा कर आप ये ईशल की तरफ से नहीं है उससे वाओ यार वो सिर्फ हील का नाम लिया वाह जी वाह ये सही है So beautiful. शामिर भाई से नंबर लेने दिया है ईशल की तरफ से चॉकलेट भी हैं वो भी साथ जैसे शादी हो मार्शल उन्हें शादी का भी नाम था ये भी रहता है जिस तरह आपने हाँ वो भी रहता है फोन रखा हुआ है ये सेट हो मम्मी आ गई का आ गई का हाय डंडे खा गई क्या आज मुझे इसका बंद कर दो। ब्रीफ करो मोए। नहीं खोलना है गूगल की तरफ से मोए मोए लफज निकलिया सी मोए और जैसे चूजे कढ़ाए थे सन ते आपकी मामा ने वो फेंक दी थी माम में तो जब देखा ना उसको तो मोए हुए थे वो मोए मोए जितने चीजें सारे मोए मोए थे उधर चूजे थे इसने चूजा पकड़ना में मैं कहना रोज दो चूजे है रोज एक दो तीन दो यार ये टेप क्यों लगाती है गरम पानी वाला माम होता थी एक दो रोज छोटी सी चम्मच फंस गया मुंह साथ तो फिर पता नहीं बड़ी देर बाद कितने माम खोले मरे पेट में मोए मोए बहुत अच्छा नहीं करना बंद कर दूं बाय नहीं मैं नहीं आना मैंने मेरे वाली दिया इनको उन्होंने मेरे साथ फ्रॉड किया ज़ारा क्या हो गया उन्होंने पहले यूज किया मेरा गिफ्ट ज्यादा थैंक यू मम्मा मैंने पैक किया था उन्होंने खोल के यूज किया बहुत में भी तो खुलना ही था क्या लाना तो जब मैंने अभी उनको दिया ही नहीं था चलो जी चलो बस बाय बाय